अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल तफसीली इन्फॉर्मेशन। गाड़ी रजिस्ट्रेशन कराना एक अहम टास्क होता है आपके लिए। अगर आप नई 0 मीटर गाड़ी किसी शोरूम से लेकर घर आते हैं तो सबसे पहले आपको ये चाहिए कि आप अपनी जो गाड़ी है उसके जो चेसिस और इंजन नंबर हैं उसको ख़ुद से आप वेरीफाई करें और डॉक्यूमेंट्स के साथ मैच करें, ताकि आप ऑफिस जाने से पहले अपनी वेरिफिकेशन मुकम्मल कर सकें। तो आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप एग्जांपल के तौर पर एक वैगन आर गाड़ी है जिसके हम चेसिस और इंजन आपको बताएंगे कि किस जगह पर मौजूद होते हैं। सबसे पहले आपने गाड़ी का बोनेट ओपन करना है। ये अंदर की तरफ से एक पुश बटन होता है और इसी तरह आपने क्लिप जो है ना वो प्रेस करके बोनेट ओपन करना है और सबसे पहले चेसिस नंबर को जो है ना आपने देखना है कि वो कहाँ पर है। तो ये देखें, जब बोनेट ओपन करेंगे तो उसके राइट साइड पर जो है अंदर की तरफ से एक स्टील की शीट लगी होती है, पंच होती है, जिसको बिस्किट भी कहा जाता है आम तौर पर जो है कारों की ज़बान में। और जो चेसिस नंबर है वो जो बॉडी होती है उस पर पंच होता है, एक साफ होता है। अब मैं देखें उंगली लगाकर आपको बता रहा हूँ कि ये आपका गाड़ी का जो चेसिस नंबर है। इसी तरह आप इंजन नंबर जो है वो एक अहम टास्क होता है जिसके मुतालिक अक्सर लोगों को इल्म नहीं होता कि वो कहाँ पर है। तो ये देखें, वैगन आर का जो इंजन नंबर है वो आसानी से आप चेक कर सकते हैं कि ये जो सामने आपका जो ऑयल फिल्टर वाला बॉक्स है उसके साथ ही आप अगर अपना कैमरा जो है वो लेकर जाएं मोबाइल का ऑन करके, तो आपको बिल्कुल नीचे एक जो है ना सुजुकी कंपनी की तरफ से जो इंजन नंबर है वो जो है इंजन के ऊपर प्रिंट किया हुआ होता है। तो ये देखें, अब हम उस जगह पर पहुंच जाएं या PK10B और आगे जो है वो उसका इंजन नंबर ये मेंशन होता है। तो आपने ये इंजन नंबर और चेसिस नंबर ये अपने जो डॉक्यूमेंट्स आपको कंपनी की तरफ से मिल जाते हैं उनसे आपने वेरीफाई करना है और उसके बाद आपने रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस करना है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपको इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहें। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।